सो हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल खटिका एंड यू आर वाचिंग मिस्टर के 40। तो आज के वीडियो में हम अपनी कार का डोर का रेगुलेटर चेंज करना है। तो रेगुलेटर मैंने आफ्टर मार्केट परचेज किया है और उसकी कॉस्ट मेरे को तकरीबन 350 रुपीज़ पड़ी है। तो चलो हम आपको पहले रेगुलेटर दिखा देता और इंस्टॉलेशन की वीडियो। तो गाइस ऐसा कुछ दिखता है हमारा कार का पीछे का डोर का रेगुलेटर, इस टाइप का कुछ है और इसकी कॉस्ट मेरे को 350 पड़ी है और ये आफ्टर मार्केट है, जेन्युइन नहीं है। तो चलो हम इंस्टॉलेशन करते हैं।